मेरा नाम है सुफियान, आप देख रहे हैं फर्स्ट क्लास एंटरटेनमेंट। तो थोड़ी बैकग्राउंड का नॉइस आ रही हो तो इग्नोर करना थोड़ी। आज हमारे पास आ गया मेरी फेवरेट कंपनी का फ़ोन जो कि है सैमसंग गलेक्सी A32। और अगर हम इसके डब्बे की फेस से बात करते हैं तो वायलेंट कलर है, ऑसम वायलेंट, इजी नाम है काफ़ी, इतना कोई नहीं रखा मिडनाइट जैसे होता है ना। और साइड में हमारे पास वायलेंट कलर में गलेक्सी A32 लिखा आ रहा है। और यहाँ नीचे सैमसंग की ब्रांडिंग है, ऊपर सील है, यूनाइटेड मोबाइल की सील है। और नीचे हमारी स्पेक्स है जो कि है 128 GB की, 6 GB रैम है, 128 GB की रोम है। अब हम कर लेते हैं इसकी सील को कट। ये तो हाथ से हो गई। और सील को खोलते ही हमारे पास आ जाता है पहले वारंटी कार्ड नीचे जो लगा हुआ है। सैमसंग के M21 सीरीज़ के साथ आ रहा था फ्लैगशिप गोल्डन मेंबरशिप कार्ड, इसमें नहीं है वो, ये मुझे बड़ा अजीब लगा। 1 साल की वारंटी है। और ये हमारा फ़ोन। और जब आप फ़ोन परचेज़ करें तो सील्स को चेक कर लिएगा, सैमसंग की ऑफिशियल सील लगी होती है ऊपर इस साइड, और एक ऑफिशियल प्रोडक्ट सील लगी होती है। और अब हम काट लेते हैं इसकी सील को। तो सील हमने कर ली है ओपन। अब जैसे ही आप इसको निकालते हैं तो ये निकल जाता है। उसके बाद आ जाती है सैमसंग की लिड जो कि इस तरह से ऊपर आती है। इसके अंदर भी चेक कर लेते हैं कि क्या है। इसके अंदर हमें केस देखने को मिल जाता है, क्विक स्टार्ट गाइड। सैमसंग ने काफ़ी अच्छा करा है कि केस डाल दिया इसमें, वरना काफ़ी कम आ रहा था। इसकी कैमरा डायमेंशन काफ़ी प्यारी है जिसकी वजह से मैं काफ़ी एक्साइटेड था इस फ़ोन को अनबॉक्स करने के लिए। और उसके बाद एक और आ जाती है वारंटी कार्ड की भी गाइड है शायद। अब हम रख देते हैं चीज़ों को भी साइड पर। और अंदर एक अलग से पेपर दिया है जिस पर इसकी IMI नंबर मेंशन किए गए हैं। ठीक है, हम इसको उतार के लगा सकते स्टिकर नहीं। और यहाँ से हमारे पास आ जाता है फ़ोन जो काफ़ी प्यारा फ़ोन है, मुझे बहुत खूबसूरत लग रहा है। इस पर काफ़ी मेन हाईलाइट्स को करा गया है। इन्फिनिटी यू डिस्प्ले, क्वाड कैमरा एंड ऑन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर। इसको अभी हम कर लेते हैं टर्न ऑन। एंड इसकी साइड मेटल है और बैक प्लास्टिक है, फ्लैश लाइट के साथ आ जाता है। अंदर बजट फ़ोन में जो 15 वॉट की फास्ट चार्जिंग है, 18 वोट होती तो और अच्छा था, मगर 15 वोट भी सही है सैमसंग के हिसाब से। चलिए यहाँ आ जाते हैं हमारे पास सिम इजेक्शन टूल पिन। अगर आपको नहीं दिख रहा हो तो ये इसकी काफ़ी खूबसूरत डिज़ाइन है। तो मुझे सैमसंग का मेरी फेवरेट कंपनी है सैमसंग वैसे। और अंदर आ जाता है टाइप सी की केबल है, ये टाइप सी है इसमें। और सैमसंग इसमें क्लेम करता है कि आप इसमें 25 वोट की चार्जिंग कर सकते हैं, मगर अंदर इसमें नहीं दिया, आउट ऑफ द बॉक्स आपको लेना पड़ेगा। तो अब हम निकाल लेते हैं फ़ोन को। इसमें एमोलेड डिस्प्ले है, एंड्रॉयड 11 है, वन UI 3.0 है, 8.4 mm पतला है और काफ़ी हल्का फ़ोन है। डिस्प्ले इसका मुझे पर्सनली काफ़ी खूबसूरत लगा। सैमसंग है तो बेस्ट ही होगा। तो अब हम कर लेते हैं फटाफट इसको टर्न ऑन। तो यहाँ हम खोल लेते हैं इसकी सिम ट्रे को, और सिम ट्रे खोल के इसमें फटाफट से चेक कर लेते हैं कितने सिम की स्लॉट है। इसमें हम एक मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं, 2 सिमें लगा सकते हैं। मेमोरी कार्ड आप 1 TB तक का लगा सकते हैं, यानी 1000 GB तक का लगा सकते हैं। और फटाफट हम इसमें सिम भी लगा लेंगे आगे आके। अब इसमें जो मेन हाइलाइट्स थी वो भी हम चेक करेंगे। जो इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर है उसको भी चेक करेंगे कितनी जल्दी वो वर्क करता है, कितनी जल्दी हमारा फ़ोन ऑन कर लेता है। और इस फ़ोन को लेने की मेन वजह थी, ये फ़ोन ख़राब हो गया Oppo A5s, ये अच्छे से बच चुका है, पूरा नीचे से डिस्प्ले टूट गया है, तब इसको लिया है। तो अभी इसमें से सिम
तो अब हमने कर लिया फिंगरप्रिंट सेटअप, और फिंगरप्रिंट काफ़ी ज़्यादा फास्ट है, मतलब अल्ट्रासोनिक जितनी फास्ट तो है नहीं, मगर फिर भी काफ़ी हद तक फास्ट है इस प्राइस पर सैमसंग के। और अब हम खींच लेते हैं तस्वीरें। ये हमारे पास 64 मेगापिक्सल का एक कैमरा है, और ऊपर जो है ये अल्ट्रा वाइड है 8 मेगापिक्सल का, ये 5 मेगापिक्सल का डेप्थ है, ये 5 मेगापिक्सल का मैक्रो है। और अब सैमसंग का अगर आप 13 मेगापिक्सल का कैमरा भी लेते हो तो वो भी काफ़ी अच्छी क्वालिटी आपको दे देता है एज़ कम्पेयर टू डिफरेंट ब्रांड्स। तो ये भी हमारा 64 मेगापिक्सल का कैमरा है, ये 8 मेगापिक्सल पे अब हम करते हैं कोशिश, अल्ट्रा वाइड है। और अब हम मैक्रो ढूंढते हैं, मैक्रो हमारा ये है। हम तो पिक्चर क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा सही आई है, सैमसंग वन UI 3 पर रन कर रहा है फ़ोन, और ये 64 मेगापिक्सल की काफ़ी ज़्यादा पिक्चर क्वालिटी बेस्ट आई है। और ये 8 मेगापिक्सल का है, इसकी भी काफ़ी सही आई है। ये मैक्रो है 5 मेगापिक्सल का। अब आ जाते हैं फ्रंट पे। फ्रंट में इसमें 20 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा है, जो सैमसंग की जो UI है उसमें भी काफ़ी ज़्यादा चीज़ें चेंजिंग है। अगर मैं स्वाइप अप करता हूँ तो हमारा कैमरा चेंज हो जाता है, जैसा आप देख सकते हैं, और मैं यहाँ से भी चेंज कर सकता हूँ। तो अब हम कर लेते हैं एक बार। अब अगर मैं दो लोगों के साथ रहकर सेल्फी खींचूंगा तो ये ऑटोमेटिक वाइड पर शिफ्ट कर देगा। वाइड जो है वो यहाँ, ये ऑटोमेटिकली सीन ऑप्टिमाइज करके कितने लोग हैं सब पता करके खुद कर लेता है, ऑटोमेटिक AI का सीन है। तो पहले हम ले लेते हैं वाइड में, और अब ले लेते हैं हम नॉर्मल। ये आई थिंक ब्यूटीफुली नहीं ओरिजिनली, ये है आईफोन के बराबर ही से ला के खड़ा कर दिया है। 20 मेगापिक्सल का ये है नॉर्मल, ये थोड़ा वाइट था, ये नॉर्मल आ गया हमारा, और पिक्चर क्वालिटी काफ़ी बेस्ट आई है। अब इसमें जो एमोलेड डिस्प्ले है हम उसको भी चेक कर लेंगे, और इसकी जो स्क्रीन में एसिटिव टच मल्टी टच है, 6.4 इंचज़ की इसकी LED है, इन्फिनिटी U डिस्प्ले है, 1080 क्रॉस 2400 पिक्सल है, PPI है 411 PPI, और डिस्प्ले के निट्स हैं 800, जो कि आपकी ब्राइटनेस होती है निट्स में होती है। तो ये आपको आउटडोर में भी कोई मसला नहीं देगा, इतना ज़्यादा इसका डिस्प्ले ब्राइट है। एमोलेड डिस्प्ले तो उससे और ज़्यादा ब्राइट हो जाता है। यहाँ हमारे पास 1440p 60 FPS, और ये नज़र भी आ रहा है। मैं इसी वजह से सैमसंग का फ़ैन हूँ, क्योंकि सैमसंग ये चीज़ आपको प्रोवाइड करता है। अगर आप 40,000 पे करते हो तो ये डेफिनेटली बेस्ट है। डिस्प्ले में ये वगैरह मैं वो नहीं था, ये बहुत बेस्ट है। वन UI है इसके 3.1, 3 नहीं है, 3.0 नहीं है, 3.1 है वन UI। और एंड्रॉयड वर्जन है इसका एंड्रॉयड 11, ये वाला, ये चक्री घुमा के आप सारे वो करते हो। अब हम चले जाते हैं सैमसंग का जो फ़ोन बुक में आता है टेस्ट का ऑप्शन, उस पर जाते हैं तो इसमें हमारा सारा आता है रेड ब्लू ग्रीन, जो प्राइमरी कलर्स होते हैं। लूप बैक है हॉल IC है, ब्लैक है फ्रंट कैमरा। टच हम चेक कर लेंगे, टच पे हम जाते हैं, इसमें जो है सेंसर अभी हमारा पॉपअप हुआ था, जैसे हाथ पे करने पे नहीं आ रहा। ये प्रेशर सेंसिटिव है आई थिंक, क्योंकि जब मैं इसको कान से थोड़ा दबाता हूँ, थोड़ा ज़्यादा टच होता है तब होता है। 90 हर्ट्ज का डिस्प्ले है इसमें। आई थिंक अभी मेरी सारी चीज़ें डाउनलोड हो गई तो इस वजह से थोड़ा होगा। कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन देखने को मिल जाती है। माइक्रो SD कार्ड सपोर्ट टू 1 TB। क्वाड कैमरा है इसमें 64 मेगापिक्सल, 8 मेगापिक्सल वाइड, 5 मेगापिक्सल डेप्थ, 5 मेगापिक्सल में। फीचर का बात कर लेते हैं, इसमें जियो टैगिंग आई थिंक सैमसंग का टैग है वो, और टच फोकस
फेस डिटेक्शन, पैनोरामा जो कैमरे में होता है, HDR, 3.5 mm का हेडफोन जैक, एक माइक जिससे आप कॉन्टैक्ट में बात करोगे, एक्टिव नॉइस कैंसिलेशन माइक मिल जाता है आपको। और प्रोसेसर मैं इसमें बताना भूल गया, प्रोसेसर जो है इसमें हमारे पास मीडियाटेक हीलियो G80 प्रोसेसर है जो कि काफ़ी पावरफुल गेमिंग चिपसेट। और जब आप इस फ़ोन को टर्न ऑफ करते हैं तो ये ऑटोमेटिकली पावर सेविंग मोड पे चला जाता है, जो एमोलेड डिस्प्ले में होता है ऑलवेज ऑन का ऑप्शन, तो ये ऑलवेज ऑन रहता है। आप इसको सेटिंग में जाके कर सकते हैं, ब्लैक करके सारे आपकी पावर सेव करेगा। 5000 mAh की बैटरी है। इसका साउंड चेक और डोरेमोन हिंदी डबल। एक मिनट, जापानी लिरिक्स हमें धोखा दिया गया है। प्राइस आ जाती है अब इसकी एंड में, तो प्राइस हमारे पास की 39,099.99, 40,000, 1 रुपये की टॉफ़ी।